हाय दोस्तों, आप सभी का इस वीडियो में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो टॉपिक हमारा वो है वीआरएफ। आइए आज हम लोग देखते हैं कि वीआरएफ का डिजाइनिंग और ड्राफ्टिंग हम लोग किस प्रकार करते हैं। वीआरएफ की डिजाइनिंग करने के लिए हमको सबसे पहले क्या रिक्वायरमेंट होता है, इक्विपमेंट सिलेक्शन का। ठीक है, सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग वीआरएफ का जब ड्रॉइंग करते हैं तो हमको इक्विपमेंट सिलेक्शन करना पड़ता है। इसके बाद इंडोर यूनिट का सिलेक्शन करना पड़ता है, यानी कि इंडोर यूनिट को पहले से करना पड़ता है कि हम अपने लेआउट में या फिर अपने होम में या फिर किसी भी बिल्डिंग का जिसमें भी हम लोग वीआरएफ लगा रहे हैं उसमें इंडोर हम लोग कहाँ पर लगाएंगे ये डिसाइड करना पड़ता है। उसके बाद हम लोगों को आउटडोर सिलेक्ट करना पड़ता है और आउटडोर प्लेसिंग करना पड़ता है, किधर से पाइप को रनिंग करना है ये देखना पड़ता है। और उसके बाद पाइप की साइजिंग और ड्रेन पाइप, ये सब जो चीज़ है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग जो है इक्विपमेंट सिलेक्शन के बारे में देखेंगे कि हम लोग वीआरएफ का इक्विपमेंट किस प्रकार सिलेक्ट करते हैं। तो आज हम लोग वोल्टास के इक्विपमेंट के बारे में देखेंगे कि वोल्टास का मार्केट में कौन कौन सा यूनिट अवेलेबल है और उसमें से हम लोग किसी भी इक्विपमेंट को सिलेक्ट करेंगे और उससे किस प्रकार हम लोग कितना एचपी का वीआरएफ लगाएंगे ये डिसाइड करेंगे। तो सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि मार्केट में वोल्टास का कौन कौन सा इक्विपमेंट अवेलेबल है। तो चलिए आइए अब हम देख लेते हैं कि वोल्टास का इंडोर यूनिट कौन कौन सा मार्केट में अवेलेबल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने में जो है वोल्टास का इंडोर यूनिट दिख रहा है। वन वे कैसेट, सबसे पहला जो हमारा वोल्टास का आता है वो है वन वे कैसेट, और दूसरा आता है टू वे कैसेट, फोर वे कैसेट, लो स्टैटिक प्रेशर डक्टेबल, मीडियम स्टैटिक प्रेशर डक्टेबल, हाई स्टैटिक प्रेशर डक्टेबल, वॉल माउंटेड यूनिट, सेलिंग फ्लोर माउंटेड यूनिट और फ्लोर स्टैंडिंग यूनिट। ठीक है, तो ये सब जो है वोल्टास का जो है हमारा इंडोर यूनिट हो गया। तो अब हमको पता चल गया कि हम लोग कौन कौन सा वोल्टास में इंडोर यूनिट आता है। तो इस प्रकार से अब हम लोग अपने हीट लोड शीट पे अपना इक्विपमेंट सिलेक्ट कर लेंगे। तो आइए किस प्रकार इन सब में से हम लोग सिलेक्ट करते हैं वो देख लेते हैं। तो देखिए आपके सामने में यहाँ पर मैंने एक अपना हीट लोड का समरी ओपन कर रखा है, जो कि मैंने ये सब रूम का हीट लोड निकाला था। ठीक है, यहाँ पर रूम का नाम दिया हुआ है और यहाँ पर देखिए सब रूम का एरिया लिखा हुआ है और यहाँ पर बिल्डिंग की हाइट लिखी हुई है और यहाँ पर फ्रेश एयर कितना देना है ये लिखा हुआ है और किस रूम में कितने पीपुल होंगे ऑक्यूपेंसी यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, और इलेक्ट्रिकल लोड लिखा हुआ है। और ये इस तरीके से जो है हमने टोटल टीआर फाइंड आउट कर लिया कि इस बिल्डिंग में हमारा एज पर हीट लोड कितना रिक्वायरमेंट है, तो 20.7 टीआर आया। ठीक है, अब क्या है, ये तो हमारा एज पर हीट लोड था। अब हम क्या करेंगे, इक्विपमेंट के हिसाब से देखेंगे कि कितना हीट लोड आता है। ठीक है, तो अब सबसे पहले क्या है, यहाँ पर रिसेप्शन और वेटिंग एरिया। ठीक है, अब वेटिंग एरिया में हमारा हीट लोड कितना आया था, 1.4। अब हम क्या करेंगे कि अपना वोल्टास का कैटलॉग ओपन करेंगे और उसमें ये फाइंड आउट करेंगे कि हमारे पास 1.4 टीआर का कोई इंडोर यूनिट आता है या नहीं आता है। इसमें हम लोग, और दूसरा सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि रिसेप्शन और वेटिंग एरिया, वेटिंग एरिया और रिसेप्शन में क्या होता है, एक तरफ से डोर होता है और एक काउंटर बना होता है जिसपे लोग आते हैं और कुछ भी अपने बारे में पूछते हैं या इंफॉर्मेशन लेते हैं और उनको बोला जाता है कि आप थोड़ा देर वेट कीजिए। यानी कि इसमें क्या है, चारों तरफ वर्किंग होता रहता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या है, कैसेट यूनिट सेट करेंगे, कौन सा, 4 वे कैसेट यूनिट। तो इस तरीके से जो है आप खुद से डिफाइन कर सकते हैं कि कहाँ पर हाई वॉल लगना चाहिए, कहाँ पर अपना कैसेट यूनिट होना चाहिए, कहाँ पर 1 वे यूनिट होना चाहिए। अगर फॉल सीलिंग दिया हुआ है तो हम लोग कैसेट यूनिट ले सकते हैं, अगर फॉल सीलिंग नहीं दिया हुआ है तो हम लोग हाई वॉल भी ले सकते हैं। इस तरीके से जो है हम लोग को अपना सिलेक्ट करना होगा। तो अभी हमने यहाँ पर देखिए किस प्रकार सिलेक्ट किया है, जैसे कि यहाँ पर 1.4 टीआर आया मेरा रिसेप्शन और वेटिंग एरिया में, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, 1.6 टीआर का कैसेट यूनिट लगा दिया। इसके बाद हमारा यहाँ पर क्या है, इंक्वायरी काउंटर। ठीक है, इंक्वायरी काउंटर में क्या है, हमारा 0.7 आया था। ठीक है, अपना हम जो हीट लोड फाइंड आउट किए उसमें से हमारा 0.7 टीआर आया। अब हम क्या किए, यहाँ पर हाई वॉल यूनिट प्लेस कर दिए 0.8 टीआर का। तो इस तरीके से जो है हमको कैटलॉग में चेक करना होगा कि 0.7 का आता है नहीं आता है, तो इससे ऊपर कितने का आता है। तो उस हिसाब से हमने यहाँ पर सबको डाला। यहाँ पर देखिए फिर हमारा कैश काउंटर में भी 0.7 हीट लोड आया और हम यहाँ पर 0.8 का मशीन डाले। तो यहाँ पर एमडी के रूम में देखिए यहाँ पर 1.3 टीआर आया, तो हमने यहाँ पर क्या किया, 1.6 टीआर का एक यूनिट डाल दिया। इस प्रकार से जो है हम लोग अपना टोटल यहाँ पर रिक्वायरमेंट डाल सकते हैं कि हाँ भाई कौन कौन सा वोल्टास के इसमें आता है, इसके हिसाब से हमने सिलेक्ट किया।
और कितना यूनिट हम लगा रहे थे वो यहाँ पर क्वांटिटी डाल दिए कि किस रूम में। जैसे यहाँ पर अपना वर्किंग एरिया 1 है जिसका हमारा हीट लोड आया था 6.1 TR। अब हमने यहाँ पर क्या किया, यानी 2.2 का हमने 3 कैसेट यूनिट लगा दिया तो यहाँ पर 6.6 आ गया। यहाँ पर क्या था 6.1 TR की रिक्वायरमेंट थी एज पर हीट लोड, मैंने क्या किया 6.6 का सप्लाई दिया वहां। तो यहाँ पर क्या है, हमने सारा TR जो है अपना वोल्टास के कैटलॉग से देखकर सिलेक्ट कर लिया। अब इसको जब हम टोटल करते हैं तो यहाँ पर मेरा क्या आ जाता है 23.2 TR। अब इस TR को जो है हम HP में चेंज करेंगे। अब HP में चेंज करेंगे तो कैसे चेंज करेंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, जितना भी मेरा TR आएगा उसको हम इंटू कर देंगे 1.25 से। यहाँ पर देखिए हमने भी इसको यही किया, यहाँ पर अपना TR आया था उसको इंटू करा दें 1.25 से। अब हम इसको इंटू करा देंगे 1.25 से तो हमारा TR हमको पता चल जाएगा। इसके बाद हमको क्या है, आउटडोर कितना टन का लगाना है। अब आप चाहे तो 29 HP आया तो 29 HP का भी लगा सकते हैं, पर वो भी हमको देखना होगा कि मार्केट में कौन कौन सा अवेलेबल है, उसके हिसाब से आपको लगाना होगा। ठीक है, तो सबसे पहले अब हम ये देख लेते हैं कि मार्केट में कौन कौन सा आउटडोर अवेलेबल है। यहाँ पर देखिए वोल्टास का जो है आउटडोर मार्केट में V5P सीरीज का आता है जो कि 8 HP से 88 HP तक का आता है। ठीक है, उसके बाद सुपर वर्ब सीरीज आता है जो कि 8 HP से 80 HP तक का आता है। उसके बाद इंडिविजुअल सीरीज जो है वो हमारा 8 HP से 32 HP तक का आता है। लेकिन ये 8 HP से 32 HP तक का जो है हमारा टॉप डिस्चार्ज का जो यूनिट आता है, और डाउन थ्रो वाला जो है हमारा 7 HP से 16 HP तक का आता है, जिसमें हमारा जो है फैन ऊपर की ओर लगा होता है वो हमारा जो है टॉप डिस्चार्ज होता है। और हमारा जो है साइड में जैसे हम लोग स्प्लिट AC में देखते हैं, स्प्लिट AC के आउटडोर में उस तरीके का होता है तो वो हमारा साइड डिस्चार्ज होता है। अब यहाँ पर मिनी VRF सीरीज भी आता है जो कि 2.9 HP से 6.4 HP तक का मार्केट में अवेलेबल है। इसके बाद हमारा वाटर कूल्ड सीरीज आता है, ठीक है, जो कि 8 HP से 36 HP तक आता है, जो कि 8 HP से 36 HP तक आता है। ठीक है, तो ये सब मार्केट में अवेलेबल है। अब आपको डिसाइड करना है कि आप कौन सा सीरीज लगा रहे हैं। मान लिया हमारे पास कोई 20 फ्लोर की बिल्डिंग है और हम इस पे VRF सेकेंड फ्लोर या फिर थर्ड फ्लोर पे लगा रहे हैं, तो हम लोग इस सिचुएशन में क्या करेंगे कि इंडिविजुअल सीरीज या फिर मिनी VRF पुट कर देंगे। इसमें क्या होगा कि हम लोग को रूफ पर ले जाकर रखने की जरूरत नहीं होगी, ये जो है साइड में भी आसानी से रह सकता है, यानी बिल्डिंग के साइड में हम लोग स्टैंड बनाकर डाल सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से जो है हम लोगों को ये सोचकर डिसाइड करना पड़ता है कि कहाँ पर हम लोग क्या ले। तो आपको यहाँ पर सारा आउटडोर के बारे में पता चल गया है। अब आप यहाँ पर आउटडोर डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा लगाना चाहते हैं। अब यहाँ पर आप जो भी आउट लगाना चाहें आप यहाँ पर पहले कर सकते हैं इजी वे में। अब यहाँ पर क्या है, एक और चीज हमको ये देखना पड़ता है, डाइवर्सिटी फैक्टर। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है VRF में डाइवर्सिटी फैक्टर, कि हम किस प्रकार डाइवर्सिटी फैक्टर फाइंड आउट करें ये चेक करना। यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से जो रेंज बताया गया है, जैसे अगर आप कोई भी VRF लगा रहे हैं तो मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से रेंज अपना 50% से लेकर 130% तक रहता है, यानी 50% से लेकर 130% तक हम लोग इसको लगा सकते हैं। ठीक है, अब इसका हम लोग डाइवर्सिटी फैक्टर निकालते कैसे हैं ये देख लेते हैं। तो इसका जो डाइवर्सिटी फैक्टर हम लोग निकालते हैं वो हमारा टोटल कैपेसिटी यानी कि इंडोर की टोटल कैपेसिटी, जैसे यहाँ पर हमने जो है टोटल इंडोर की कैपेसिटी लिखा जैसे 1.6, 0.8, 0.8, इसको हम जब कैलकुलेट किए तो मेरा कितना है 29 HP, यानी 29 HP को हम डिवाइड करेंगे किससे, जो यूनिट आपने सिलेक्ट किया। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर ले लिया 24 HP। अब 24 HP का मार्केट में अवेलेबल है, ये बात हमको भी पता है, कैटलॉग में भी दिया हुआ है। तो यहाँ से हमने 24 HP लिया और टोटल इंडोर की जो है हमारी कितनी HP आई, वो 29 HP आई। अब इस दोनों को हम डिवाइड करके इंटू 100 से इंटू कर देंगे। ठीक है, यानी कि 29 HP डिवाइडेड बाई 24 इंटू 100, यानी हम लोग परसेंटेज निकालेंगे। तो इसमें परसेंटेज कितना होना चाहिए, 50% से लेकर 130 तक होना चाहिए। ये जो है मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से दिया गया है कि आप इतना तक का डाइवर्सिटी फैक्टर ले सकते हैं। अब आप पर डिपेंड करता है कि आप कितना ले रहे हैं, और इसको लेने के लिए सबसे पहले हम लोगों को ये देखना पड़ता है कि वहां का एरिया कौन सा है। अगर वहां वर्किंग हो रहा है, MD रूम है, मीटिंग रूम है, कॉन्फ्रेंस रूम है, इस हिसाब से हम लोग सिलेक्ट करते हैं कि कॉन्फ्रेंस रूम वीक में ज्यादा से ज्यादा 2 या 3 दिन ओपन होता है,
तो 2 दिन ही चलेगा। इस हिसाब से जो है हम लोग VRF का सिलेक्शन किया जाता है। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और कहीं पर भी कोई भी कंफ्यूजन हुआ तो कमेंट में बोले, मैं आपके हर एक क्वेश्चन का जवाब जरूर दूंगा। और जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।